आज हम खेलने वाला है मारुति कश्मीरी की गाड़ी देखने वाले हैं। हम खेलने वाले हैं जो गेम जिसमें कश्मीर की गाड़ी है ना गाइस। पहले तो मैंने गेम पहले स्टार्ट किया है। ये हमारी सफारी, ये हमारी स्कॉर्पियो, लैम्बोर्गिनी, ये हमारी होंडा सिटी, ये हमारी आप हो गई सेंट्रो, आप हो गई आल्टो, आप हो गई मारुति, है ना गाइस। हो गया ना गाइस, ठीक। यहाँ से शुरू करते हैं, गेम करते हैं शुरू। वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, वीडियो को सब्सक्राइब करना। चलते हैं गाइस। आपको पहले इंटीरियर को दिखा दे। इसे इंटीरियर देखो, गाड़ी शानदार से सफारी देखा। अरे हट, अरे ये पागल नहीं हटेगा ऐसे। और स्क्रैच तो नहीं आई, एक स्क्रैच आ गया ना मेरी जॉब। ये जॉब में खेलो। पहले मैं बहुत गरीब था इस गेम में। अरे मामा शॉर्टकट ले ले, अरे बचा लिया। देखो मैं कितना स्पीड, देखा मारा शॉर्टकट ले ले। अरे बाप रे बाप, हट। अरे इसका वीडियो तो कल हमने ग्रेनी चैप्टर 2 का कर दिया था, है ना। अरे बाप रे बाप, अच्छी रिकॉर्डिंग हो रही है। 100 सास मौला हमको नाचो गाओ दोस्तों। स्कॉर्पियो कितने की है? हाँ देखा गाइस, हमने स्कॉर्पियो चुटकी से कैसे। आपको स्कॉर्पियो नहीं आएगी, और कमेंट में लिखना हावेल गेमर, क्योंकि हेलो गाइस, पहले स्कॉर्पियो तो आपको नहीं आएगी। ये अनलॉक करने में बड़ा टाइम लगता है। इतना पैसा कि मुझे लगता नहीं है इतना पैसा तो मुझे फॉर्च्यूनर भी नहीं। 10 लाख के, ये 15 लाख मुझे लगता है ना। 15 लाख की कमेंट में लिखना हैबल गेमर। हम चलिए हम स्कॉर्पियो चलाते हैं, कैसे ट्राई करते हैं। इंटीरियर विटालियन दिखाते हैं। स्पीड है 1400 की मुझे लगता है। चलो लेट्स गो, है ना। उनको लाइक करना है पहले, फिर आपको स्कॉर्पियो देखने को मिलेगी। हाँ देखो, बढ़िया स्कॉर्पियो देख रहे हो आप, कैसे बढ़िया स्कॉर्पियो, हाँ ना। कैसा है दोस्तों लग रहा है स्कॉर्पियो, देसी स्कॉर्पियो। ट्रैक्टर भी इसमें है, वो बहुत पैसे में है। मुझे मेरे पास भी बहुत पैसा है, कभी अनलॉक करेंगे वो ट्रैक्टर। और हाँ मतलब अगर स्क्रैच आएंगे ना तो मेरा तो पैसा खत्म होगा। अरे ऊपर चढ़ा, अरे लेफ्ट ले ले। अरे बाप रे बाप, उस तरफ नहीं, इस तरफ बाबा, उस तरफ नहीं, इस तरफ। अरे तू शॉर्टकट ले ले। मेरा भाई कर रहा था ग्रेनी चैप्टर 2 का रिकॉर्डिंग। अरे पर क्या शिट यार। अरे तस्वीर ने गलत किया था। पहले तो हमें स्टार्ट करने से पैसे बढ़ेंगे मुझे लगता है ना। अरे बाप रे बाप, बढ़ाओ भाई, सही देखा हमने दोस्तों, कैसे ही पैसे बढ़ाए। अरे बाबा, कैसे हो गया? कौन सी गाड़ी? ये गाड़ी नहीं है, हमारा तो आउट हो गया ना।
मैं तो चेयर रिकॉर्डिंग कर रहा मगर वो था दोस्तों। अरे फिर से पैसे बढ़ाने पड़ते। अरे पीछे नहीं लेना था, मुझे लगा पीछे। अरे हट हट, वाइट कलर की पागल गाड़ी, हट। अरे तूने तो वाइट कलर खबर, वाइट कलर की गाड़ी को मत हाथ लगाना वरना वो आपको ठोक देगी, बड़ा खतरा होती। अरे हट, अरे हट हट। अरे वहाँ पे तो मेरे, अरे जल्दी जल्दी जल्दी। हेलो गाइस, आज मैं इतना ही वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो आएगी जब 15 लाइक्स आएंगे। बाय बाय दोस्तों।